तो मेरे हाथ में इस टाइम एक है आईफोन 15 प्रो मैक्स। आप देख सकते हो इसकी पूरी की पूरी हालत कैसी हो चुकी है, मतलब आप सोच सकते हैं कि क्या हाल हुआ होगा। और ये फोन हमारे पास सफर कर आया था, हमारे भारत के यूपी से, कानपुर से आया हुआ था। और अब इस फोन को बिल्कुल बना दिया गया है पहले की तरह, बिल्कुल ही ब्रांड न्यू। आप देख जो है सकते हैं और इसकी पूरी फुल वीडियो आप देख सकते हैं मेरे YouTube पेज पे जाके। तो फोन रिपेयर कराना तो thephone mechanic.com पर कॉल जरूर मिला।